एक दिन पेटीएम के फाउंडर विवेक शेखर खुद दुकान पर गए दूध लेने के लिए और उन्होंने पेटीएम किया और पेटीएम करने के बाद वो जाने लगे और तभी दुकानदार ने पीछे से उन्हें रोक लिया। कहा कि सर आपका जो पेमेंट है उसका अलर्ट नहीं आया। तो विवेक शेखर जी ने सोचा कि ये तो यार अच्छी बात है कि इसका अलर्ट नहीं आया है, क्यों ना मैं इसके लिए साउंड बॉक्स बना दूं ताकि सब लोगों को अलर्ट मिल जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे साथ जुड़ जाएंगे। तो 4 साल में 70 लाख व्यापारियों ने इस इनोवेशन को अपनी पहली चॉइस बनाई और आज हर 6 सेकंड में इनका एक साउंड बॉक्स बेचा जाता है। और आज ये साउंड बॉक्स हिंदी, गुजराती, इंग्लिश, मराठी, तेलुगु जैसी मल्टीपल लैंग्वेज में अपना जो अलर्ट है उसे बताता है। और 2022 में 5 बिलियन रुपए की डिजिटल पेमेंट हुई थी इनकी, और पेटीएम ने पर मंथ 125 रुपया चार्ज लेना चालू कर दिया। आज 70 लाख लोगों से 125 रुपया पर मंथ का रिवेन्यू इनको आता है। मतलब 70 लाख कस्टमर से ही हर महीने ये लोग 87 करोड़ 50 लाख रुपए का प्रॉफिट कमा लेते हैं। और पेटीएम आज हर साल 40 लाख नए साउंड बॉक्स बेचता है। पिछले साल पेटीएम का 12,000 करोड़ का रिवेन्यू हुआ था सिर्फ साउंड बॉक्स बेचने। सिर्फ ये एक छोटी सी प्रॉब्लम सॉल्व करी और आज देखिए उनका बिजनेस उन्होंने कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया है।